दोस्तों, हम सब अक्सर सर्दी खांसी बुखार या फिर यूं कहिए कि खांसी से पीड़ित रहते हैं। कई बार खांसी इस तरह की होती है कि कफ जो है वो ठीक से निकल नहीं पाता। जैसे उसको हम मेडिकल भाषा में टेनासियस कफ भी बोल सकते हैं। तो इस तरह के कफ के लिए क्या क्या उपाय हैं, आइए इस पे चर्चा करते हैं। तो आमतौर से जो अंग्रेज़ी दवा है या एलोपैथिक मेडिसिन है, इसमें म्यूकोलिटिक दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे एम्ब्रोक्सोल, गुइनिफोन, टर्बुटालाइन। ये सब दवाइयाँ जो हैं सिरप के फॉर्म में इसका जो है हम लोग इस्तेमाल करते हैं। और इसी के कंपैरिजन में अगर होम्योपैथी दवा को देखें तो ये दवाइयाँ जो हैं आपको इपिकाकुआ, इपसल्फ लोअर डोज में इन दवाओं का या ओसिमम सैंक्टम इन दवाओं का अगर सेवन किया जाए तो ये जो कफ हैं जो टेनासियस किस्म के होते हैं ये ढीला होकर निकल जाते हैं। और बच्चा जो है, छोटा बच्चा इस तरह के कफ से अगर पीड़ित है तो वो धीरे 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 ठीक हो जाता है ना। तो इसके लक्षण किस तरीके से समझेंगे तो देखिए, इसमें ऐसा होता है कि बच्चा खांसता है मगर उसमें होता ही है कफ जो है ठीक से निकलता नहीं है। तो इस तरह के कफ के लिए हम म्यूकोलिटिक सिरप का इस्तेमाल करते हैं। उनमें जो इंग्रेडिएंट है, जो मैंने कहा कि एम्ब्रोक्सोल, गुइनिफोन, टर्बुटालाइन, ये सब जो इंग्रेडिएंट हैं उसमें शामिल होते हैं। उससे बने हुए कफ सिरप जो अलग अलग ब्रांड नेम से आपको बाज़ार में मिल जाएंगे, ऐसे सब कफ सिरप का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। इसी के साथ साथ होम्योपैथी में जैसा हमने पहले बताया कि इपिकाकुआ, इपसल्फ, ओसिमम सैंक्टम, जस्टिसिया और इस तरह के कॉम्बिनेशन से ही मिले हुए कफ सिरप होते हैं, उसका भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वो भी काफ़ी लाभ रहता है। और इन दवाओं का इंग्रेडिएंट का डॉक्टर की सलाह से अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो बच्चा जो है उन दवाओं से ठीक हो जाता है। तो आशा है आप इन म्यूकोलिटिक कफ को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। जो कफ आसानी से निकलता नहीं है उसे ढीला करके कैसे निकाला जाता है। धन्यवाद। मैं डॉक्टर राजीव चौधरी आपको ये बता रहा था। कृपया डॉक्टर की सलाह से ये दवाएं लें, सुनकर ना लें।